दोस्तों आप सभी के लिए काफी अच्छी खुशखबरी आ चुकी है। हार्टोन की तरफ से एसईटीसी टेस्ट के ऑनलाइन फॉर्म शुरू हो चुके हैं। साथ ही इसमें मैं आपको बताने वाला हूं आपके एडमिट कार्ड कब जारी होंगे, कब तक इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे आप सभी, साथ ही फीस इसमें क्या ली गई है। दोस्तों पूरी कंप्लीटली डिटेल मैं आपको इस वीडियो माध्यम से देने वाला हूं। दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल डीवीजे देसी भाई जॉब नॉलेज टीवी में। दोस्तों आप सभी कैसे हैं? उम्मीद करते हैं कि आप सभी अच्छे होंगे, तंदुरुस्त होंगे। दोस्तों यदि आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो अभी सब्सक्राइब करें चैनल और बेल आइकन घंटी साथ में प्रेस करें, जिससे आने वाले सभी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन, सरकारी नौकरी की अपडेट आप सभी को हमारे चैनल के माध्यम से सबसे पहले मिल सके। चलिए दोस्तों देखते हैं आज के हार्टोन भर्ती के फॉर्म। दोस्तों हार्टोन की तरफ से एसईटीसी टेस्ट ऑनलाइन फॉर्म शुरू हो चुके हैं। साथ ही इंपॉर्टेंट डेट की बात करें तो इसमें दोस्तों 12/7/2021 से आज सुबह 11 बजे से फॉर्म स्टार्ट हुए हैं। फॉर्म की लास्ट डेट जारी हुई है 20/7/2021। वहीं एडमिट कार्ड आपके 26/7/2021 को अवेलेबल हो जाएंगे। उसके बाद आप अपने एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। दोस्तों इसमें आवेदन शुल्क की बात करें तो दोनों टेस्टों में आपसे 590 रुपये फीस चार्ज किया गया है। वहीं भाग सेकंड के लिए 354 रुपये फीस इसमें चार्ज हुआ है। भुगतान आपको ऑनलाइन माध्यम से करना होगा। नेक्स्ट में हम बात करते हैं हार्टोन एसईटीसी विवरण, पात्रता और परीक्षण का नाम। दोस्तों परीक्षण का नाम है एसईटीसी टेस्ट। पात्रता है दोस्तों उम्मीदवारों को मौजूदा नवल भर्ती कलरक सह कंप्यूटर ऑपरेटर, कार्यालय सहयोगी कलरक सह डाटा एंट्री ऑपरेटर, स्टेनोटाइपिस्ट डाटा एंट्री ऑपरेटर और कलरक कम टाइपिस्ट सरकारी विभागों, बोर्डों, निगमों, एजेंसियों आदि से होना चाहिए। एसईटीसी परीक्षा में उपस्थित होने वाले उम्मीदवार केवल हरियाणा राज्य से बिलोंग कर होने जरूरी हैं। अदर स्टेट के इसमें नहीं लिए गए हैं। नेक्स्ट में हम बात करते हैं दोस्तों मोड लागू करें। दोस्तों परीक्षा की योजना इस प्रकार है, केवल ऑनलाइन माध्यम से आवेदन करना होगा। इसमें आपसे टोटल 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। वन लाइनर क्वेश्चन आपसे इसमें लिए गए हैं। साथ ही भाग नंबर सेकंड में टंकन गति, अंग्रेजी में 30 शब्द प्रति मिनट और हिंदी में 25 शब्द प्रति मिनट, दोनों ही मामलों में सक्षम कुंजी अवसादों के साथ परिवर्तन, क्योंकि टाइपिंग गति का परीक्षण कंप्यूटर पर 5 मिनट की अवधि में किया जाएगा। दोस्तों ये अपडेट थी आपके सामने केवल ऑनलाइन आवेदन करने की। नेक्स्ट में हम बात करते हैं अप्लाई लिंक की। दोस्तों लिंक एक्टिवेट हो चुका है, आप लिंक पर जाकर अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। साथ ही नोटिफिकेशन आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से डिस्क्रिप्शन में जो नोटिफिकेशन उसे चेक कर पाएंगे और आपको पता चल जाएगा कि इसमें क्या कुछ और डिटेल्स दी गई हैं। दोस्तों ये अपडेट थी जो आप सभी के साथ शेयर करनी थी। आशा करता हूं कि आप सभी को ये अपडेट बहुत ज्यादा पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो शेयर करें। यदि आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो अभी सब्सक्राइब करें चैनल और बेल आइकन घंटी साथ में प्रेस करें, जिससे आने वाले सभी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन, सरकारी नौकरी अपडेट आप सभी को हमारे चैनल के माध्यम से सबसे पहले मिल सके। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए सभी दोस्तों को राम राम, जय हिंद।